अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अमा व्लॉग चैनल। आज मैं आई हूँ अपने भाई के साथ बाहर। मैंने बोला चलो मैं अपने बैंक पे चक्कर लगा कर आती हूँ। बैंक से मैंने लेनी है कुछ इन्फॉर्मेशन, इसलिए मुझे एमरजेंसी आना पड़ा बैंक। आज वैसे भी फ्राइडे है, ये ना हो कि बैंक क्लोज़ हो गया हो, अल्लाह ना करे बैंक क्लोज़ हुआ हो। इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है। मैं बैंक आ गई हूँ, बैंक खुला हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसी हैं? ठीक है, शुक्र है आप मिल गई हैं। क्या हाल है? बस ऐसे मुबारक हो आपको बेटी। यहाँ पे जी मैंने अपना करवाना था न्यू अकाउंट अगेन। पहले भी मेरा अकाउंट था बट मुझे एक और अकाउंट की ज़रूरत थी, इसलिए मैं ओपन करवाने आई हूँ। इंफॉर्मेशन मैं ले रही हूँ। हाँ जी, आपका बैंक से मैं होके आ गई हूँ। बैंक से मेरा काम हो गया, न्यू मैंने अकाउंट ओपन करवाना था, वो ओपन हो गया। अभी मैंने अगेन जो है मंडे को आना है। तो जी हमारे मशहूर तरीन शहर के ये पकोड़े हैं, इनकी शॉप से हम आए हैं अभी पकोड़े लेने। भूख लग गई तो हमने बोला क्यों ना रास्ते से नान पकोड़े ले लें। अंकल की तस्वीर, ये हमारी रिस्पेक्ट, और ये अंकल है हमारे, बहुत अच्छे हैं और हमारी रिस्पेक्ट भी बहुत करते हैं, हम भी इनकी रिस्पेक्ट करते हैं। और सामने क्लॉक टावर है हमारे शहर का। और ये बाज़ार है, ये मलादे मुस्तफ़ा चौक है। ये चारों तरफ बाज़ार को रास्ता लगता है। इनके नान पकोड़े फ़िश बहुत ज़्यादा मशहूर है और ये बहुत मज़े के हर चीज़ बनाते हैं। साथ साथ गरम गरम रोटी लग रही है। भाई आ गया नान पकोड़े लेके। यहाँ पे जी मैं एक वीडियो ऐड करने लगी हूँ। मेरे हस्बैंड ने वीडियो भेजी थी, वो कल रात को चिकन ग्रिल कर रहे थे, सो उन्होंने मेरे लिए व्लॉग बना के सेंड किया था। Ciao, buongiorno, buonasera a tutti. Here is chicken. We can grill it now. We can just let it with all the ingredients and yogurt and all the things. We can leave it for 3 hours, more than 3 hours before. Now we are just going to put in the oven because everything is ready now. I don't have much time to make a video for this. I'm just making it for my wife, so just you can see this, and we can also put it potato and tomatoes a little bit over. Hi, good evening. Let's see, we are making just grilled chicken now, so we let it before 3 and 4 hours fermentation. So we put all the ingredients and masalas and let it for 3-4 hours. Now just I have less time because of my wife insisting to put her channel for the channel that video, so I'm just making to shoot it. So you can see there we are just put in the oven, and after we are making a little bit pizzas, so I also put in the video for a pizza a little bit. So have a good time. Great. यहाँ पे जी मैंने बनाई थी कल रात को बिरयानी, बहुत मज़े की बनी थी। तो फिर इधर ही करते हैं वीडियो का एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़, बाय।